फ्रेंड्स, मैं तो यहाँ पे आ चुका हूँ। जो मेरे साथ वाला है वो जाने वाला है। मैं अभी मार्केट के अंदर आ चुका हूँ। अब देखते हैं वो साथ वाला कितना टाइम लगाता है। इसे हमारे यहाँ टंकी चौराया नींबू चौराया भी बोला जाता है लाडनू के अंदर। तो फ्रेंड्स, मैं उसको पिछले 1 घंटे से वेट कर रहा हूँ। उसका कोई पता नहीं है। देखते हैं, थोड़ा आगे चल के देखते हैं साइड हो तो। धूप है, इस वजह से चेहरा भी साफ नहीं आता है। 1 hour later. इतना लेट होता है। ये हेल्पर है मेरा, देखो ट्रेडर। आप फिर क्लास का तो कुछ नहीं हुआ, देख लो। जाम ठीक है तो करते कुछ असर लग रहा है क्लास में। कुछ अपना हिट तो दो चेनाराम। हिट हिट जो क्या माइला, इसका सेट तो इससे भी बड़ा तोतला है रे। हिंदी बोलो पहले तो, मेरी ऑडियंस हिंदी समझती है। ओ बिनाल है। अबे बता काय करना है। जीसस चलते हैं। ठीक बट वहाँ देख माइक है, ये मुँह जा रही है। चालू रहा नहीं पूरा कोने कट लग जैसी लिखा यस खाती खाती बंद होगी। ये हमारा राजस्थान क्या रेगिस्तानी जहाज है। रेगिस्तानी जहाज ये राजस्थान की आन बान से आन है ये। कल मीडिया वालों ने खबर छाप दी। हाँ वो लगा दूंगा मैं थंबनेल पर। केबल की वजह से आज हमें संडे को भी काम करना पड़ रहा है इसकी वजह से। रोहित है ना, तो संडे की छुट्टी रहती है हमारी। विनोद की वजह से है वो सारा कुछ। अभी हम चल रहे हैं पहले जीएसएस, उसके बाद वहाँ से केबल लेंगे। केबल लेके सीडी और जो हमारा पोल के ऊपर चढ़ने का जुगाड़ है उसे लेके आएंगे। तोड़ दे गेट का साले, तोड़ दे गेट का साले। तो यही नहीं बच्चे दे ये ये जीएसएस। ये पूरी 11 आती है, पीछे से 33 आती है लाइन। 33 केवी की लाइन आती है, 11 ट्रांसफार्मर से होके आगे चली जाती है। युकेंद्र जी वो कटर कहाँ पे है, केबल काटने वाला। ये हमारी केबल आर्मंड, तो हम अपनी केबल निकालते हैं। तो ये पूरा ले लेते हैं। आज ये गिंडा लेके घर पे जाके, ठंड पड़ रही है, जलाएंगे इसे। उसको इसके फ्रेंड एक भी पड़ जाए ना तो इंसान दोबारा उठेगा नहीं। आर्मंड बोलते इसे। मज़ा नहीं आ रहा यार, संडे के दिन ही काम करा रहे हैं।
निकालो इसको। इसको पकड़ा रख। जला दे इसको। और एक कांड और दिखाऊं आपको फ्रेंड, इसने ये मीटर लगाया था एक, ये हम लगाते हैं, आपको पता है स्मार्ट मीटर, ये है वो स्मार्ट मीटर। हाँ, ये हमारा एक विनोद है उसने ये देखो, इसे डायरेक्ट यार चंद्रम रख दे, बाइक के ऊपर रख दे, ठीक है? लेके आ जाएगा यार, उठा रहे यार। अरे तुझे पहलवान बोलता हूँ, पहलवान है तू, पहलवान है तू, उठा ले, उठा, एक हाथ लगाता हूँ, ठीक है? उठ, जोर तो लगा। बाइक पे रख लिया ना। जय में गालत फोन बना बोल रही थी, जय में सेट कर ऊपर ले दे। चल तुझे बाइक पे लेता नीचे का लाट से। अरे नदी होती, अरे तूने गाड़ी तो अरे रुक नवरा उड़ा यार, बंदे देखा क्यों? अरे नवरा टायर और कम देख, टायर घसी जुड़ा है, काटो गाड़ी को। बैठ आगे टायर ऊपर ही घोड़ा तुम, बैठ। हाँ बैठ, छोड़ दे, बैठ फटाफट बैठ। ठीक है, हाँ ये ले ली भाई, 100 मीटर के भी लिए यार। चंद्रम रख दे, बाइक के ऊपर रख दे, ठीक है? लेके आ जाएगा यार, उठा रहे यार। अरे तुझे पहलवान बोलता हूँ, पहलवान है तू, उठा ले, उठा, एक हाथ लगाता हूँ, ठीक है? उठ, जोर तो लगा। बाइक पे रख लिया ना। जय में गालत फोन बना बोल रही थी, जय में सेट कर ऊपर ले दे। चल तुझे बाइक पे लेता नीचे का लाट से। अरे नदी होती, अरे तूने गाड़ी तो अरे रुक नवरा उड़ा यार, बंदे देखा क्यों? अरे नवरा टायर और कम देख, टायर घसी जुड़ा है, काटो गाड़ी को। बैठ आगे टायर ऊपर ही घोड़ा तुम, बैठ। हाँ बैठ, छोड़ दे, बैठ फटाफट बैठ। ठीक है, हाँ ये ले ली भाई, 100 मीटर के भी लिए। इसको पकड़ा रख। जला दे इसको। और एक कांड और दिखाऊं आपको फ्रेंड, इसने ये मीटर लगाया था एक, ये हम लगाते हैं, आपको पता है स्मार्ट मीटर, ये है वो स्मार्ट मीटर। हाँ, ये हमारा एक विनोद है उसने ये देखो, इसे डायरेक्ट 11 लाइन से जोड़ दिया, मीटर पूरा जल चुका है। अच्छा 11 जोड़ दिया वो। अरे यार इनको नंबर पता है मीटर वाला। ठीक फ्रेंड्स, हम इस वायर का पूरा एक सर्कल बनाकर फिर वीडियो को आगे कंटिन्यू रखते हैं। यार चंद्रम रख दे, बाइक के ऊपर रख दे, ठीक है? लेके आ जाएगा यार, उठा रहे यार। अरे तुझे पहलवान बोलता हूँ, पहलवान है तू, उठा ले, उठा, एक हाथ लगाता हूँ, ठीक है? उठ, जोर तो लगा। बाइक पे रख लिया ना। जय में गालत फोन बना बोल रही थी, जय में सेट कर 100 मीटर के भी लिए। हाँ अभी तक शुरुआत ही नहीं, मीटर के भी लग 1 घंटा हो गया हमको यहाँ पे आए हुए। 1 घंटा हो गया? हाँ
वो नहीं लगाएंगे एक बार के लिए, एक बार इधर लगाएंगे, वो कॉपर वाली केबल है ना। अरे तो वो कहाँ से लेके आएंगे? मारेंगे इधर मत घुस, अखबार में हो रहा है बिजली। आगे चल आगे। विनोद का कॉल आ रहा है। Incoming call from the not identified by Truecaller. Incoming call from the not identified by True. हेलो, तो फ्रेंड्स लाइट का शटडाउन ले लिया। अब ये कैंची लेके आए हैं जो केबल बेचारा है। लाइट का शटडाउन हो चुका है। हाँ, अब इसको चेक कर लेता हूँ। लाइट कहीं पर भी नहीं है। लगाते हैं यहाँ पे सीडी। इनलाइन है और उधर वो आउटलाइन चल रहा है। इधर से इनलाइन चल दी। ये चैनल हम इधर आउटलाइन चल रहा है इसकी। ये सीडी लगा दी हमने। सीडी छोटी है इसलिए हम वो पोल पे चढ़ने वाला जुगाड़ मंगा रहे हैं से पोल तक।